जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल एनिमल हेल्थ। हेलो गाइस, आज हम आपको बताएंगे यदि आपकी गाय या भैंस खांसती हो, खराश हो गया हो, गले में जकड़ हो गया हो, सर्दी हो गया हो, किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो गया हो, उसको ब्रिटिश कंपनी का कप आउट सिरप बड़े पशु को 30-30 बूंद सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम अवश्य पिलाते रहें और छोटे पशु को 15-15 बूंद सुबह दोपहर से तीनों टाइम अवश्य देते रहें। 3 से 4 दिन अवश्य देने के बाद आपका पशु खांसी, खराश सब खत्म हो जाएगा और खाने-पीने लगेगा, सेहत सही हो जाएगी। हमारे वीडियो की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। हम किसी भी तरह का नए वीडियो छोड़े सबसे पहले आप